दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम लाए हैं एक 8GB कैबिनेट और आपको हम अभी इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं। ठीक, ये कैबिनेट हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, तो आप लोग इंतज़ार ना कीजिए, अभी हम दिखाने वाले हैं। और उठाओ, ये है कैबिनेट, देखिए। वीडियो ये है जेब्रानिस का एविड कैबिनेट। ये आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। 4 फैन वाला 8 फैन है, i3 कोर फैन। ठीक, ये ओरिजिनल फैन है। ये लैब केयर का मदरबोर्ड है, G81। इसमें i3 4th जनरेशन का प्रोसेसर है। ये 8GB रैम है। हाइनेक्स का 8GB रैम है, 1200 U। ATX 500 ऑलमोस्ट पावर सप्लाई है, हैवी सप्लाई पावर पॉसिबल है। ये भी लेके का 128GB SSD है। SSD लगाते हैं, क्योंकि SSD फास्ट विंडो ओपन करता है। ये हार्ड डिस्क है 500GB स्टोरेज के लिए। सीगेट का है। ये कैबिनेट है। ठीक, इसका अनबॉक्सिंग में दिखा रहे हैं आपको। देखिए, काफ़ी लुक इसका बहुत बढ़िया फैंटास्टिक है, और इसका रिव्यू अभी हम कुछ देर में आपको हम दिखाएंगे। ठीक, इसके आगे का वीडियो मैं अगले वीडियो में अपलोड कर दूँगा। ओके, बाय बाय।